संडे वर्सेस मंडे। मैं हूँ छुट्टी वाला दिन संडे और मैं हूँ टेंशन वाला दिन मंडे। तो जिसको संडे पसंद है वो लाइक और सब्सक्राइब करो। चलो देखते हैं संडे और मंडे में से किसके चाहने वाले ज्यादा हैं। हाँ, तो संडे के दिन छुट्टी होती है, बच्चों की भी बड़ों की भी। लेकिन मंडे को कोई छुट्टी नहीं होती, बच्चों को भी स्कूल जाना पड़ता है और बड़ों को भी ऑफिस। संडे के दिन हम मस्ती कर सकते हैं, कहीं घूमने जा सकते हैं, क्योंकि वो वीक का आखिरी दिन होता है। लेकिन मंडे को तो किसी नई चीज की शुरुआत करते हैं, क्योंकि वो वीक का पहला दिन होता है। तो अगर आप संडे को जिताना चाहते हो तो कमेंट में हार्ट वाला इमोजी भेजो, और अगर मंडे को जिताना चाहते हो तो हैप्पी वाला इमोजी भेजो।